नमस्कार दोस्तों फ्रेंड्स, आज का जो ये हमारा वीडियो होने वाला है, इस वीडियो में हम बात करेंगे एलर्जी से रिलेटेड। यानी कि हर एक व्यक्ति को किसी न किसी चीज़ की एलर्जी होती ही है। जैसे अभी मौसम चेंज हो रहा है तो बहुत सारे लोगों को मौसम चेंज के वजह से एलर्जी जैसी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। कुछ लोगों को ठंडी चीज़ों से एलर्जी होती है, कुछ लोगों को गर्म चीज़ों से होती है, कुछ लोगों को डस्ट से एलर्जी होती है। यानी कि अभी के टाइम में 100 में से 99% जितने भी लोग हैं उनको कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ से एलर्जी होती ही होती है। तो जब भी हमारे बॉडी को किसी चीज़ से एलर्जी होती है तो उस पीरियड में जो है सो सबसे ज़्यादा अगर किसी प्रॉब्लम्स को अगर हम फेस करते हैं वो है सर्दी, खांसी, नाक से पानी बहना, आँख से पानी बहना, खुजली जैसी समस्या। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे मेडिसिन के बारे में जिस मेडिसिन को लेने के बाद आप जो है सो एलर्जी से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स को आप फेस कर रहे हैं वो आप अपने स्वेच्छा अनुसार इस मेडिसिन को लेके आप ठीक हो सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे मोंटियर एलसी टैबलेट के बारे में। जानेंगे हम किस कंपनी की ये मेडिसिन है, इसकी पैकिंग, एमआरपी, क्या क्या कम्बिनेशन मिली हुई है, इसका इस्तेमाल हम किन किन प्रॉब्लम्स में कर सकते हैं और इसको लेने का सही तरीका क्या है, और साथ ही जानेंगे इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, ताकि आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल बगैर किसी हिचकिचाहट और बगैर किसी सवाल का आप कर सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मोंटियर एलसी टैबलेट के बारे में। तो मोंटियर एलसी टैबलेट सिप्ला फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाई गई एक दवा है जो कि 15 टैबलेट के स्ट्रिप में आपको मार्केट में देखने को मिलेंगी। अगर प्राइस की बात की जाए तो ये 230 रुपीज़ से लेकर के 250 रुपीज़ तक इसकी प्राइस आपको देखने को मिल सकती है। अगर इसे परचेज करने की बात की जाए तो इसे आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे और साथ ही बगैर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इनमें मिले हुए कम्बिनेशन की। तो इसमें आपको प्रॉपर 2 कम्बिनेशन आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें पहला है मोन्टेलुकास्ट और दूसरा है लिवोसेट्रेजिन। अगर हम बात करें इसके वर्क करने की तो मोंटियर एलसी टैबलेट का उपयोग बहती नाक, खुजली या आँखों से पानी आना, छींकने, पित्ती जैसे लक्षणों से राहत देने के लिए किया जाता है। ये आमतौर पर पूरे वर्ष के दौरान के साथ साथ मौसम एलर्जी से संबंधित होते हैं। इसका उपयोग कम्बिनेशन थेरेपी के रूप में किया जा सकता है, जिसका अर्थ होता है कि इस मेडिसिन को लेने के साथ साथ आप अन्य और भी मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह दवा हिस्टामाइन और लिकोट्रिन को अवरुद्ध करती है। ये एलर्जी प्रक्रिया के समय शरीर से उत्पन्न होते हैं। इस प्रकार यह दवा प्रतिक्रिया के लक्षणों से छुटकारा दिलाती है। इसका उपयोग उन लक्षणों के उपचार के लिए किया जाता है जो दोनों मौसम और पूर्व वर्ष एलर्जी से जुड़े होते हैं। पित्ती के कारण होने वाली खुजली से राहत पाने के लिए भी इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं एक बार प्रॉपर वे में कि इसका इस्तेमाल आप कहाँ कहाँ कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर नाक बहती है या नाक अगर जाम हो जाती है उसमें आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी, अगर आँख से पानी निकल रहा है, सर भारी हो रहा है, उस पीरियड में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ठंडी से एलर्जी है या गर्मी से एलर्जी है तो जब आपको लगे कि एलर्जी जैसी समस्या से आपका बॉडी फेस कर रहा है उस पीरियड में भी आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। इस मेडिसिन के साथ आप और भी कई मेडिसिन भी ऐड कर सकते हैं, आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेंगी। अब हम बात कर लेते हैं इस मेडिसिन को लेने का सही तरीका क्या है। तो 18 साल से जितने भी ऊपर हैं उनको एक टैबलेट रात में खाना खाने के बाद आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। यानी कि 24 आवर्स में आपको एक ही टैबलेट इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। अब हम बात कर लेते हैं इस मेडिसिन के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। तो इस मेडिसिन के आपको साइड इफ़ेक्ट थोड़ी सी आंख धुंधलापन आपको देखने को मिल सकती है, चक्कर जैसी समस्या आपको देखने को मिल सकती है, बॉडी में आपको खुजली जैसी समस्या हो सकती है, साथ ही आपको जो है सो पेट भारी हो सकता है। अगर इस तरह की अगर कोई भी परेशानी अगर इस मेडिसिन को लेने के बाद अगर आपको देखने को मिलती है तो आप तुरंत इस मेडिसिन को वहीं पे बंद कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस मेडिसिन को लेने के बाद आपको कुछ चीज़ों को अवॉइड करके चलनी होगी। जैसे इस मेडिसिन को लेने के बाद आप अगर ड्राइविंग करते हैं तो आप ड्राइविंग करना बंद कर दें, अल्कोहल का सेवन ना करें, साथ ही खट्टी पदार्थ की सामग्री का भी सेवन करना आप बंद कर दें। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि हमारी इसी तरह की न्यू अपडेट आप
मिस न कर सके। और साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं पर्सनली, तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप वहाँ से भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और बेसिक अगर कोई प्रॉब्लम्स है तो आप हमसे वहाँ बात करके आप उसका भी समाधान पा सकते हैं। तो मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।